Hey learners, welcome back to Kingdom of Learning. So I'm back with new video on advanced learning for competitive exams, जिसमें हम किसी न्यूज़पेपर का एक आर्टिकल लेते हैं और उस इंटरेस्टिंग आर्टिकल के थ्रू हम जानते हैं कुछ एडवांस्ड स्ट्रक्चर्स और उसके साथ साथ हम सीखते हैं नए नए वर्ड्स, वोकैबुलरी जो कि आपके किसी भी एग्ज़ाम में भी काम आ सकती है और जो आपके किसी भी तरह के इंग्लिश इम्प्रूवमेंट की जर्नी में भी काम आ सकती है। तो आज की हमारी न्यूज़ है अडानी कैसे हुए किडनैप। यस, तो यू मस्ट बी वॉन्डरिंग कि ये कौन सी न्यूज़ है, हमने तो कभी सुना नहीं इसके बारे में। तो एक्चुअली ये न्यूज़पेपर में ही सर्कुलेट हो रही है क्योंकि कुछ साल पहले एक इंसिडेंट हुआ था अडानी के साथ कि वो किडनैप कैसे हुए थे, और एक और इंसिडेंट हुआ था उनकी लाइफ में कि वो एक बार उनको जो बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था उसमें भी वो कैसे सरवाइव हुए थे। तो इनसे रिलेटेड कुछ स्टोरीज जो हैं वो सर्कुलेट हो रही हैं, तो उसी को हम आज जानने वाले हैं और उसके थ्रू हम एंटरटेनमेंट प्लस इम्प्रूवमेंट दोनों पे काम करने वाले हैं। जैसा कि आप जानते ही हैं हमारा क्या पर्पस है। अगर आप किसी एग्ज़ाम की प्रेपरेशन कर रहे हैं तो इसके लिए इट्स नॉट कंपलसरी कि आपकी वोकैबुलरी सिर्फ द हिंदू के एडिटोरियल से ही बिल्ड होगी, वो कहीं से भी बिल्ड हो सकती है। सो लेट अस सी कि सबसे पहले हम अब देख लेते हैं कि आज की इस वीडियो में हम 10 न्यू वर्ड्स को जानने वाले हैं, जिसमें कि हमारा पहला वर्ड है। अगर आपको मैं एक चीज़ रिकमेंड करना चाहूँगी कि अगर आप पहली बार इस वीडियो पर या इस चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू इट, और इससे पहले भी हमारी बहुत सारी वीडियोस इसी सीरीज़ की अपलोड हो चुकी हैं, आप उनको भी देख सकते हैं और अपनी वोकैबुलरी को, अपने स्ट्रक्चर्स को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो के हमारे जो मेन वर्ड्स हैं, पहला वर्ड है इनफेमस। इनफेमस जो है वो एक एडजेक्टिव होता है और उसको हम हिंदी में जैसे बदनाम कोई हो जाता है, फेमस का ऑपोजिट है ये फेमस का एंटोनिम है और इसको इंग्लिश में हम विकेड कह सकते हैं। और हमारा दूसरा वर्ड है थ्रेट। थ्रेट होता है धमकी, तो ये एक नाउन होता है और जिसे हम जिसका सिनोनिम हम वार्निंग ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक चीज़ और आपसे बोलना चाहूँगी कि मैंने एक वीडियो अपलोड किया हुआ है इंग्लिश ग्रामर फॉर कम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स, तो आप उस प्लेलिस्ट में जाकर पार्ट्स ऑफ स्पीच को कैसे रिकॉग्नाइज करना है वो वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि उसमें मैंने एक बहुत अच्छा एक W फार्मूला दिया है जिसकी हेल्प से आप बहुत इजीली पार्ट्स ऑफ स्पीच को रिकॉग्नाइज कर सकते हैं। तो वो आप सबके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट हो सकता है। तो अब हमारा थर्ड वर्ड है रैंसम। रैंसम क्या होता है? फिरौती, जिसमें आपको मीन्स फिरौती वर्ड आपने हिंदी में सुना होगा, और ये भी एक नाउन होता है और इंग्लिश में हम इसे बोल सकते हैं मनी पेड टू रिलीज समवन। मीन्स किसी को छुड़वाने के लिए जो हम पैसा देते हैं उसे हम बोलते हैं रैंसम। फोर्थ वर्ड है टाइकून। टाइकून भी एक नाउन है क्योंकि टाइकून किसी इंसान के लिए यूज़ होता है, तो किसी भी वेल्दी बिजनेसमैन के लिए, मीन्स अगर कोई बहुत अमीर बिजनेसमैन है तो उसके लिए हम टाइकून वर्ड यूज़ करते हैं। आप इन सब वर्ड्स को यूज़ भी कर सकते हैं अपनी एवरीडे स्पोकन और रिटन इंग्लिश में। तो अगला वर्ड है हमारा ट्रॉमा। ट्रॉमा भी एक नाउन है क्योंकि इसका मीनिंग होता है शॉक। मीन्स जनरली किसी को कोई भी कुछ अनएक्सपेक्टेड सा फेस करना पड़ता है तो वो ट्रॉमा में आ जाते हैं। उसके बाद हमारा नेक्स्ट वर्ड है पोटेंशियली। पोटेंशियली एक एडजेक्टिव होता है, एक एडवर्ब होता है और इसका मीनिंग होता है टू हैपन इन फ्यूचर। मीन्स कोई ऐसी चीज़ जो फ्यूचर में होने वाली है या हो सकती है, मीन्स उसके लिए हम पोटेंशियली वर्ड यूज़ करते हैं। और ये एक एडवर्ब होता है क्योंकि ये कब हैपन हो सकती है? फ्यूचर में। तो ये व्हेन का आंसर दे रहा है, तो इसलिए ये एडवर्ब है। तो यही सारी चीज़ें मैंने डिटेल में उस वीडियो में समझाई हैं। आप प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर चेक करें, प्लेलिस्ट को, और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। उसके बाद हमारा नेक्स्ट वर्ड है फैटल। फैटल एक एडजेक्टिव है और इसका मीनिंग होता है कोई चीज़ जो बहुत खतरनाक है, किलिंग, बहुत ही ज़्यादा जिस चीज़ से कोई मर भी सकता है, बहुत सीरियस नेचर की कोई चीज़ होती है तो वो फैटल होता है। हम कह सकते हैं कि ही इज सफरिंग विद द फैटल डिजीज, तो फैटल डिजीज, तो ये एडजेक्टिव होता है। अब हमारा नेक्स्ट वर्ड है
एक्सटॉर्ट, एक्सटॉर्ट एक वर्ब होता है और इसका मीनिंग होता है हैरास, मीन्स किसी को परेशान करना, किसी को तकलीफ देना, उसको होता है, उसको हम बोलते हैं एक्सटॉर्ट या हैरास। उसके बाद हमारा नेक्स्ट 9th वर्ड है वेंचर। वेंचर भी एक नाउन होता है क्योंकि एक रिस्की जर्नी, मीन्स कोई भी एक रिस्की डेंजरस जर्नी या फिर कोई भी कोई भी एक्टिविटी जिसको आप रिस्क लेकर स्टार्ट करते हैं उसे हम वेंचर बोल सकते हैं। 10th वर्ड है हमारा एलिजिडली। एलिजिडली भी एक एडवर्ब होता है और इसका मीनिंग होता है क्लेम्ड, मतलब जिस चीज़ का दावा किया जा रहा है, जिस चीज़ का दावा किया जा रहा है उसे हम एलिजिडली बोल सकते हैं। उसके बाद है हमारा 11th वर्ड एब्डक्टेड। एब्डक्टेड का मीनिंग होता है किडनैप्ड, जिसके बारे में हम ये पूरी स्टोरी पढ़ने वाले हैं। और यहाँ पर एब्डक्टेड जो है वो दोनों तरह से काम कर सकता है, वो एक वर्ब भी हो सकता है और वो एक एडजेक्टिव भी हो सकता है। मीन्स अगर आप इसको थर्ड फॉर्म यूज कर रहे हैं एब्डक्टेड की, दे रिलीज्ड द एब्डक्टेड मैन, तो एब्डक्टेड मैन अगर इस तरह से यूज करेंगे तो एक एडजेक्टिव हो जाएगा, या फिर दे एब्डक्टेड हिम तो ये वर्ब हो जाएगा। तो इस तरह से ये दोनों तरह से यूज हो सकता है। अब हम ये इस स्टोरी में देखेंगे कि ये किस तरह से यूज हुआ है। एब्डक्टेड जो वर्ड है वो एज एन एडजेक्टिव यूज हुआ है या फिर एज अ वर्ब यूज हुआ है। तो नाउ लेट अस सी द स्टोरी। तो अब हमारी स्टोरी ये है, अब इसकी हम हिंदी समझते हैं और साथ साथ इन वर्ड्स को हम रिपीट करेंगे तो आपको इनको अच्छे से आपको ये अच्छे से समझ आ जाएंगे। तो मोस्ट पीपल इफ वी आर लकी कैन गेट थ्रू लाइफ विदाउट फेसिंग एनी ब्रशेस विद डेथ। तो इसमें क्या लिखा हुआ है कि मोस्ट पीपल मीन्स बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि अगर हम लकी हैं तो दे कैन गेट थ्रू लाइफ विदाउट फेसिंग एनी ब्रशेस विद डेथ। मीन्स दे कैन गेट थ्रू लाइफ, मीन्स उनकी लाइफ जो है वो बीत जाती है बिना डेथ के साथ क्लोज गए हुए। ब्रश विद डेथ का मतलब होता है टू गो क्लोज टू डेथ, मीन्स डेथ को फेस किए बिना, पास से बिल्कुल फेस किए बिना उनकी लाइफ बीत जाती है। तो ये एक आप फ्रेजल वर्ब कह सकते हैं, इसको इडियम भी बोल सकते हैं आप, ब्रश विद डेथ, ही हैड अ क्लोज ब्रश विद डेथ, एक तरह से इडियम ही होता है, इसे आप इस तरह से यूज कर सकते हैं। बट द वर्ल्ड्स बिलियनियर्स आर नॉट मोस्ट पीपल। बट इस दुनिया के जो बिलियनियर्स हैं, बिलियनियर्स मीन्स जो अरबपति लोग हैं, वो उन मोस्ट पीपल में नहीं आते, मीन्स वो उन सब लोगों में नहीं आते। बिसाइड्स दैट इन फेमस अंबानी बॉम्ब थ्रेट अर्लियर दिस ईयर, Gautam Adani, the second richest man in Asia, has already experienced 2 life-threatening situations in the past. So besides that, in famous Ambani, besides means के अलावा, in addition to, यहाँ पर besides का मीनिंग है के अलावा, in addition to that, in famous, in famous मैंने अभी आपको बताया था कि जो बदनाम है जो चीज़, अंबानी बॉम्ब थ्रेट, थ्रेट मीन्स वार्निंग, धमकी, अर्लियर दिस ईयर मीन्स इसी साल कुछ टाइम पहले जो एक बॉम्ब का एक धमकी दी थी, बॉम्ब ब्लास्ट होने वाला था अंबानी के घर पर। उसके अलावा गौतम अडानी जो कि सेकेंड रिचेस्ट मैन है एशिया के, उन्होंने भी ऑलरेडी, वो पहले से ही अपनी लाइफ में 2 लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशंस को फेस कर चुके हैं पास्ट में। लाइफ थ्रेटनिंग मीन्स उनकी लाइफ को जिससे डेंजर था, ऐसी 2 सिचुएशंस को वो अपने पास्ट में फेस कर चुके हैं। और वो कौन सी सिचुएशंस हैं? वन इज अ किडनैपिंग फॉर रैंसम एंड अ टेररिस्ट अटैक एट अ लग्जरी होटल। तो पहली सिचुएशन थी कि रैंसम के लिए उनका किडनैप हो चुका है, और दूसरी सिचुएशन थी कि एक लग्जरी होटल में उन्होंने एक टेररिस्ट अटैक को भी फेस किया हुआ है। तो अब आगे बढ़ते हैं। सो व्हाट हैपेंड एग्जैक्टली, एग्जैक्टली मीन्स एक्चुअली, एक्यूरेटली, कि एक्चुअली में क्या हुआ था वो देखते हैं। एंड हाउ डिड द 58-year-old टाइकून ओवरकम द ट्रॉमा ऑफ दीज पोटेंशियली फैटल इंसिडेंट्स। और किस तरह से ये जो 58-year-old टाइकून है, ये जो बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, इन्होंने किस तरह से ओवरकम मीन्स कैसे फेस किया था उस ट्रॉमा को, उस शॉक को, जो कि फ्यूचर में इनके लिए घातक साबित हो सकते थे। मीन्स ये दोनों इंसिडेंट्स उनके लिए फ्यूचर में घातक साबित हो सकते थे। तो इन दोनों सिचुएशंस को उन्होंने किस तरह से फेस किया था
वो देखते हैं। तो आगे बढ़ते हैं इस स्टोरी में। इन 1998 मीन्स ये जो इंसिडेंट है ये एक्चुअली में 1998 में हुआ था। well before he was recognized as the second richest man in Asia। और जब वो एशिया के सेकेंड रिचेस्ट मैन के तौर पर जाने गए थे, उनकी पहचान बनी थी, अडानी कॉट द अटेंशन ऑफ टू गैंगस्टर्स फजल उर रहमान एंड भोगीलाल दर्जी। यहाँ पर अडानी ने दो गैंगस्टर्स फजल उर रहमान और भोगीलाल दर्जी जिनके नाम थे उनकी कॉट द अटेंशन का मतलब होता है नजर में आ गए थे, मीन्स उनकी नजर में आ गए थे। हु वांटेड टू एक्सटॉर्ट हिम फॉर मनी, जो कि उसे पैसे के लिए हरास करना चाहते थे, उसे पैसों के लिए परेशान करना चाहते थे। दिस वॉज अ डेकेड आफ्टर ही फाउंडेड द अडानी ग्रुप इन 1988। और ये जब अडानी ग्रुप फाउंडेड हुआ था, मीन्स जब उसकी स्थापना हुई थी 1988 में, उसके 10 साल बाद ये घटना हुई थी। विच वॉज देन अ कमोडिटी ट्रेडिंग वेंचर विद अडानी एक्सपोर्ट्स, मीन्स जो उनका अडानी ग्रुप था जो शुरुआत में एक कमोडिटी ट्रेडिंग वेंचर था। कमोडिटी ट्रेडिंग मीन्स कमोडिटीज क्या होती हैं, जो ज़रूरत की चीज़ें होती हैं, उनके जो बिजनेस होता था, उनका एक वेंचर था, उनकी एक डेंजरस या फिर आप कह सकते हैं एडवेंचरस जर्नी थी विद अडानी एक्सपोर्ट्स। नाउ अडानी एंटरप्राइजेस एट द फोरफ्रंट, मीन्स तब वो अडानी एक्सपोर्ट्स के साथ उनका एक वेंचर था जो कि अब अडानी एंटरप्राइजेस के नाम से फेमस है। एट द फोरफ्रंट, एट द फोरफ्रंट मीन्स ये अभी मीन्स एक लीडिंग पोजीशन पर है। अडानी एंटरप्राइजेस जो है एट द फोरफ्रंट का मीनिंग है कि वो एक लीडिंग पोजीशन पर है अभी। तो अकॉर्डिंग टू ET Now News, Adani and his companion Shanti Lal Patel were allegedly stopped at gunpoint in a car as they were leaving the Karnavati Club in Ahmedabad, India। तो अकॉर्डिंग टू ET Now News मीन्स ये न्यूज़पेपर का नेम है, अडानी एंड हिज कंपेनियन, कंपेनियन मीन्स उनके जो फ्रेंड थे, उनके जो साथी थे, शांति लाल पटेल वर एलिजिडली, एलिजिडली मीन्स अभी ऊपर आपको बताया था कि मीन्स क्लेम्ड, कि जैसा कि समझा जा रहा है, जैसा कि गेस किया जा रहा है। दे वर स्टॉप्ड एट गन पॉइंट, वर स्टॉप्ड ये पैसिव वॉइस है, एट गन पॉइंट इन अ कार एज दे वर लीविंग द कर्नावती क्लब इन अहमदाबाद इंडिया। जब वो अहमदाबाद इंडिया के कर्नावती क्लब को छोड़ रहे थे अपनी एक कार में, तो उन्हें एक गन पॉइंट पे मीन्स उनको बंदूक की नोक पर रोक लिया गया था। A scooter forced the car to stop and a group of men then abducted Adani and Patel in a van। तो उसके बाद एक स्कूटर जो था उन्होंने फोर्स द कार टू स्टॉप, मीन्स एक स्कूटर ने कार को रुकने के लिए मजबूर किया, और एक आदमियों का एक ग्रुप था दैट एबडक्टेड अडानी एंड पटेल इन अ वैन, जिन्होंने अडानी और पटेल को एक वैन में एबडक्ट मीन्स किडनैप कर लिया। तो यहाँ पर ये स्टोरी हमारी एंड हो गई है। तो आई होप आपने इसमें कम से कम 11 न्यू वर्ड्स और उसके साथ साथ बहुत सारे एडवांस स्ट्रक्चर सीख लिए होंगे, एंड होपफुली आप उनको यूज़ करेंगे, या फिर कभी भी आपके किसी एग्ज़ाम में वो कहीं पर भी किसी भी फॉर्म में आपके सामने आएंगे तो आप उन्हें समझ जाएंगे। सो stay tuned for the next video। न्यू वीडियो विल कम ऑन थर्सडे एट 12 PM। मीन्स इस सीरीज़ की जो न्यूज़पेपर वाले एंटरटेनमेंट सेगमेंट की वीडियोस होंगी वो हमारी आएंगी ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे को 12 PM। सो अगेन आई रिक्वेस्ट, और MWF मीन्स मंडे, वेंसडे एंड फ्राइडे को हमारी आएंगी बेसिक इंग्लिश के वीडियोस। तो इफ़ यू हैवंट सब्सक्राइब टू द चैनल येट, प्लीज़ डू इट फास्ट एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक द वीडियो, एंड प्लीज़ आई रिक्वेस्ट यू ऑल टू शेयर दिस वीडियो, ताकि आपके साथ साथ किसी और का भी अगर भला हो जाएगा तो देन दिस फ्लेम ऑफ नॉलेज विल मूव अहेड, क्योंकि नॉलेज ऑलवेज इंक्रीजेस व्हेन वी शेयर इट विद अदर्स। So thank you so much, and we will see you in the next video.